दोस्तों, क्या आपने कभी बारिश में किसी शहर को इतना खूबसूरत देखा है कि दिल वहीं रुक जाए? ये है टोक्यो की बारिश भरी रात, जहां हर रोशनी जमीन पर चमक रही है। बारिश के कतरे और नियॉन लाइट्स मिलकर एक ऐसा मंजर बनाते हैं जो दिल को सुकून देता है। इस वक्त शहर थोड़ा स्लो हो जाता है और हर चीज ज्यादा खूबसूरत लगने लगते हैं। कभी कभी बारिश सिर्फ पानी नहीं होती, बल्कि एक एहसास होती है जो दिल को हल्का कर देती है।